स्टूडेंट्स आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट. ठीक है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट. एज यू नो इट बेटर दैट बिफोर जलियांवाला बाग इंसिडेंट गांधी जी लॉन्च्ड विच मूवमेंट, सत्याग्रह मूवमेंट. बट व्हेन देयर वाज जलियांवाला बाग इंसिडेंट, गांधी जी डिसाइडेड टू कॉल बैक दिस मूवमेंट बिकॉज आफ्टर जलियांवाला बाग इंसिडेंट there was violence, there were strikes in whole of India, people attacked the houses of British officials, government buildings, there was violence, people burnt British goods, boycotted British goods and liquor shops were picked up. So there was violence and British used harsh methods to snuff these people, to snuff the satyagrahis. Satyagrahis were forced to rub their noses. They had to crawl in the streets of Amritsar and they were forced to do salam to all sahibs. So this all happened after the Jallianwala Bagh incident. Because you have done up till Jallianwala Bagh incident. After Jallianwala Bagh incident, there were strikes in whole of India. As people were very angry with this incident with the British and that's why there were strikes in whole of India. They boycotted British goods, burnt British goods in heap and liquor shops were picked up. British also used harsh methods to snuff these people and satyagrahis were forced to rub their noses. They were forced to crawl in the streets of Amritsar and they had to do salam to all sahibs. So there was violence and all of you know it very well that Gandhi ji was against violence. So Gandhi ji decided to call back this movement. Which movement? Satyagraha movement. And now he decided to launch non-cooperation movement. And this time Gandhi ji wanted to join hands with Muslims. So non-cooperation, one more question can be asked, which movement was called back by Mahatma Gandhi after Jallianwala Bagh incident? Satyagraha movement. Which movement was launched by Gandhi ji after Jallianwala Bagh incident? Non-cooperation movement. So learn it. Satyagraha movement withdraw hui thi, non-cooperation movement launch hui thi. Theek hai, ye aapne yaad rakhna hai. Ab non-cooperation movement meaning not to cooperate British. This movement was launched in 1920. Question will come, non-cooperation movement akela, so 1920. Agar non-cooperation khilafat movement, then January 1921, you have to learn like this. Theek hai? So Gandhi ji wrote book, Hind Swaraj, in 1909. You have to learn this for one more question, as you know it very well, na, ke MCQ questions aane hai paper mein. तो आपको एक एक थोरोली आपको हर डेट जो भी इयर्स दिए हुए हैं जो भी प्लेसेस बताई हुई हैं यू हैव टू लर्न फॉर एमसीक्यू टॉपिक्स. तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि इन 1909 गांधी जी रोट अ बुक हिंद स्वराज. अब हिंद स्वराज 1909 में लिखी, नॉन कोऑपरेशन तो 1920 में लॉन्च हुई तो पहले ही लिखी थी ये बुक व्हेन ही वाज इन साउथ अफ्रीका. ही रोट अ बुक इन स्वराज. इन दैट बुक ही गेव एन आइडिया दैट इफ इंडियन स्टॉप्ड कोऑपरेटिंग ब्रिटिश, ब्रिटिश रूल वुड ऑटोमेटिकली कम टू एन एंड. तो दिस वाज द आइडिया गिवन बाय महात्मा गांधी इन हिज बुक हिंद स्वराज. पेपर में क्वेश्चन आता होता है हु रोट हिंद स्वराज, महात्मा गांधी. एंड इन विच ईयर ही रोट दिस बुक 1909, व्हाट वाज द आइडिया गिवन बाय द ऑथर इन दैट बुक, हु वाज द ऑथर, महात्मा गांधी. What was the idea given by the author in that book? If Indians stopped cooperating British, British rule would automatically come to an end. So your topic is, today's topic is non-cooperation movement. Or to write, aapne kehna meaning of this movement was not to cooperate British. Not to cooperate British. This movement was launched by Mahatma Gandhi. Ye to cheeze aapko learn karni nahi hai, ye to aapko sabko hi pata hai. Theek hai? फिर आपने बताना है इन 1909 गांधी जी रोट बुक हिंद स्वराज बिकॉज नॉन कोऑपरेशन टॉपिक जो है ना ये बहुत बड़ा टॉपिक है. डिपेंड अपॉन द एग्जामिनर वो आपसे क्या पूछता है. देखना मैं आपको कितना कुछ इसी मूवमेंट में करवाऊंगी, इसके पार्ट्स बन के पेपर में आएंगे. तो आपको तो पूरा टॉपिक पढ़ना है. ठीक है, नॉन कोऑपरेशन का मीनिंग
नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश, हू लॉन्च दिस मूवमेंट, महात्मा गांधी, स्टार्ट लाइक दिस. फिर आप कह दोगे 1909 गांधी जी रोट अ बुक इन स्वराज, इन दैट ही गेव एन आइडिया दैट इफ इंडियन स्टॉप कॉपरेटिंग ब्रिटिश, ब्रिटिश रूल वुड ऑटोमेटिकली कम टू एन एंड. दिस टाइम गांधी जी वॉन्टेड टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स. He wanted to launch mass move. He wanted to make it mass movement banana chahte the ise. Because Satyagraha movement was not a mass movement. It was limited to the areas where Gandhi ji moved. जहाँ जहाँ गांधी जी गए थे वहाँ वहाँ ये movement spread हुई थी सत्याग्रह. But non cooperation को वो mass movement banana chahte the. तो आपने इसमें ये बताना है, पहले तो आप बताओगे meaning, then who launched, ये तो सबको ही पता है. Then book के बारे में बताओगे, फिर आप बताओगे कि गांधी जी ने इस मूवमेंट को क्या बनाना चाहा, मास मूवमेंट. ही वांटेड टू मेक दिस मूवमेंट मास मूवमेंट, एंड दिस टाइम ही वांटेड टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स. मुस्लिम्स के साथ वो हैंड ज्वाइन करना चाहते थे, ठीक है. हिंदू एंड सिख जो थे देवर अगेंस्ट ब्रिटिश ड्यू टू जलियांवाला बाग इंसिडेंट. ऑन द अदर हैंड मुस्लिम्स वर ऑल्सो अगेंस्ट द ब्रिटिश एज टर्की गॉट डिफीटेड इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. ये आपने बताना है इसमें. टर्की फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हारा था एंड पावर्स ऑफ खलीफा, खलीफा स्पिरिचुअल ब्रैकेट में आप लिख सकते हो स्पिरिचुअल हेड ऑफ मुस्लिम्स, पावर्स ऑफ खलीफा वर टेकन बाय ब्रिटिश एंड दिस वाज नॉट टॉलरेटेड बाय मुस्लिम कम्युनिटी. सो दैट्स व्हाई दे वांटेड टू लॉन्च मूवमेंट अगेंस्ट ब्रिटिश. हिंदू सिख तो नाराज ही थे, यू नो इट वेरी वेल ड्यू टू जलियांवाला बाग इंसिडेंट. एंड मुस्लिम्स वो भी नाराज थे ब्रिटिश से, बिकॉज पावर्स ऑफ खलीफा वर टेकन व्हेन टर्की गॉट डिफीटेड इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. आप यूरोप में पढ़ के आयो, सुल्तान ऑफ ऑटोमन एम्पायर वॉज नोन एज सिख मैन ऑफ यूरोप. सिख मैन, सिख मैन कहा गया था सुल्तान को, यू नो इट वेरी वेल, है ना. आप पढ़ के आयो सुल्तान वॉज नोन एज सिख मैन. तो सुल्तान जो था ना वो हार गया and powers of Khalifa were taken by British and this was not tolerated by Muslim community. They decided to launch movement against British. Khilafat movement को launch करना चाहते थे against British. Means Gandhi ji तो चाहते थे Muslims के साथ hand join करना. On the other hand Muslims also wanted to join hands with Mahatma Gandhi. And from the Muslims Muhammad Ali and Shaukat Ali. They wanted to join hands with Muslims and decided to launch Khilafat movement. अब देखो इधर से गांधी जी भी चाहते थे. आप इस बात को कैसे भी करके आप अपना वे से लिख सकते हो. First of all, how to write this movement? Meaning, book, who launched, then mass movement, wanted to join hands with Muslims. फिर बताओ हिंदू एंड मुस्लिम्स तो लॉन्च करना ही चाहते थे. ज्वाइन की उन्होंने इस मूवमेंट को बिकॉज ड्यू टू जलियांवाला बाग इंसिडेंट. अब मुस्लिम्स क्यों ज्वाइन करना चाहते थे, क्योंकि मुस्लिम इसलिए बिकॉज टर्की गॉट डिफीटेड इन द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, पावर्स ऑफ खलीफा वर टेकन बाय ब्रिटिश एंड दिस वाज नॉट टॉलरेटेड बाय मुस्लिम कम्युनिटी एंड फ्रॉम द मुस्लिम अली ब्रदर्स मोहम्मद अली शौकत अली. दे वांटेड टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम महात्मा गांधी एंड डिसाइडेड टू लॉन्च खिलाफत मूवमेंट. तो गांधी जी ऑल्सो वॉन्टेड टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स. अब दोनों तरफ से वो हैंड ज्वाइन करना चाहते हैं, बट कांग्रेस लीडर्स दे डिडंट वॉन्ट टू ज्वाइन हैंड्स विद मुस्लिम्स. So Gandhi ji had to convince Congress leaders firstly in Calcutta session and then in Nagpur session. Now how to learn Calcutta session के लिए देखो मैं कैसे learn करवाती हूँ, क्योंकि ये आपको paper में map में पूछ लेना है Calcutta session. और ये September month में हुआ, आपको ये याद रखना है Calcutta session September month 1920, ठीक है. Calcutta session 1920. अब एक नवंबर में सेशन हुआ, वो हुआ दिसंबर में, दिसंबर 1920. कलकत्ता में हुआ सितंबर, कलकत्ता में सितंबर में हुआ, इन कलकत्ता सितंबर, इन नागपुर दिसंबर. सी या आप सुप्रीम कोर्ट वर्ड लर्न कर सकते हो या एनडी, जैसे भी करके इसको लर्न करना आपको, डिपेंड अपॉन योर विश. बिकॉज मैप में क्वेश्चन आना है सितंबर सेशन बताओ कहाँ पे हुआ, इन 1920 सितंबर सेशन, तो आपको कलकत्ता पता होना चाहिए. इन दिसंबर 1920 वेयर वाज द सेशन ऑफ कांग्रेस हेल्ड, तो आपको पता होना चाहिए नागपुर. तो गांधी जी कन्विंस द कांग्रेस लीडर्स बिकॉज कांग्रेस लीडर्स दे डिडंट वांट टू ज्वाइन हैंड्स विद महात्मा गांधी. नो, गांधी जी हैड टू कन्विंस देम फर्स्टली इन कलकत्ता सेशन
एंड देन इन नागपुर सेशन एंड इन कलकत्ता सेशन में वो नहीं माने ठीक है बट इन नागपुर सेशन व्हेन गांधी जी सेड दैट देयर इज नीड टू जॉइन हैंड्स विद मुस्लिम्स देन कांग्रेस लीडर्स एग्रीड कांग्रेस लीडर्स मान गए टू जॉइन हैंड्स विद मुस्लिम्स तो उन्होंने मुस्लिम्स के साथ हैंड ज्वाइन कर ली एंड नाउ नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट वाज लॉन्च्ड कब लॉन्च हुई जनवरी 1921 लर्न इट नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट वाज लॉन्च्ड इन जनवरी 1921 लर्न इट फॉर वन मार्क क्वेश्चन जनवरी 1921 में नॉन कोऑपरेशन खिलाफत अब खिलाफत साथ में आ गई ना इकट्ठी हो गई मूवमेंट खिलाफत मूवमेंट वाज लॉन्च्ड बाय अली ब्रदर्स नेम ऑफ द अली ब्रदर्स मोहम्मद अली एंड शौकत अली एंड नॉन कोऑपरेशन महात्मा गांधी की दोनों ज्वाइन मिलके इकट्ठी लॉन्च हुई तो नाम बन गया नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट एंड इट वाज लॉन्च्ड इन जनवरी 1921 ठीक है इतना आप कैसे भी करके इसकी इंट्रोडक्शन बना सकते हो डिपेंड अपॉन योर विश हाउ टू राइट मैंने आपको सब कुछ बता दिया मीनिंग फिर बुक लॉन्च्ड मास मूवमेंट कैसे मुस्लिम्स को कन्विंस किया मुस्लिम्स क्यों लॉन्च करना चाहते थे यू हैव टू राइट किसने लॉन्च की मोहम्मद अली शौकत अली कौन सी मूवमेंट खिलाफत मूवमेंट लॉन्च की किसके साथ हैंड ज्वाइन करना चाहते थे गांधी जी के साथ उधर से गांधी जी भी ज्वाइन करना चाहते थे कौन नहीं मान रहे थे कांग्रेस लीडर्स कहाँ कहाँ उन्हें कन्विंस करना पड़ा गांधी जी को फर्स्टली इन कलकत्ता सेशन दैट वॉज हेल्ड इन सेप्टेम्बर 1920 देन इन नागपुर सेशन दैट वॉज हेल्ड इन दिसंबर 1920 Here they agreed and non-cooperation khilafat movement was launched in January 1921. Ab ye movement launch ho gayi. Theek hai? Paper mein aapko dekhna hai aapko kahan se kya puchha hai. Ab iske baad aap likhoge programs. Programs of the non-cooperation khilafat movement. First of all, you will write like this. Ke Gandhi ji and Shaukat Ali took the round of whole of India. टू इनकरेज पीपल टू ज्वाइन दिस मूवमेंट क्योंकि मैंने आपको बताया गांधी जी वॉन्टेड टू मेक इट मास मूवमेंट सत्याग्रह मूवमेंट मास मूवमेंट नहीं थी ही वॉन्टेड टू मेक नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट मास मूवमेंट क्योंकि अब मुस्लिम्स तो आ ही चुके थे तो दैट्स वाई गांधी जी एंड शौकत अली अली ब्रदर्स में से शौकत अली टुक द राउंड ऑफ होल ऑफ इंडिया इन्होंने सारे इंडिया का राउंड लिया एंड इनकरेज द पीपल टू ज्वाइन दिस मूवमेंट महात्मा गांधी एंड शौकत अली टुक द राउंड ऑफ होल ऑफ इंडिया टू इनकरेज द पीपल टू ज्वाइन दिस मूवमेंट क्योंकि वो इसे क्या बनाना चाहते थे मास मूवमेंट ठीक है अब प्रोग्राम्स हेडिंग बन जाएगा प्रोग्राम्स ऑफ द मूवमेंट इसमें आप बता दो कि जो जो आपका दिल करे आप जैसे मर्जी पॉइंट फ्रेम कर सकते हो इन दिस मूवमेंट गांधी जी आस्क्ड पीपल टू बॉयकॉट ब्रिटिश गुड्स ठीक है बॉयकॉट ब्रिटिश गुड एंड यूज इंडियन गुड्स ठीक यूज्ड खादी नॉट मेलमेड क्लोथ तो ऐसे वाले मैसेजेस उन्होंने दिए थे सरेंडर द टाइटल्स गिवन बाय ब्रिटिश तो ये सब इसके प्रोग्राम्स थे ठीक है लिसन अगेन यूज इंडियन गुड्स बॉयकॉटेड द ब्रिटिश गुड्स यूज खादी नॉट मेलमेड क्लोथ एंड नॉट टू कोऑपरेट ब्रिटिश सरेंडर द टाइटल्स गिवन बाय ब्रिटिश बट एक मैसेज साथ में ऑन और दिया कि वायलेंट नहीं होना ठीक तो ये गांधी इसके प्रोग्राम्स थे प्रोग्राम्स में आप यही बताओगे बाइकॉट क्या ब्रिटिश गुड्स का इंडियन गुड्स को प्रमोट किया मिलमेड क्लोथ को बाइकॉट करने के लिए बोला खादी यूज करने के लिए बोला एंड साथ में और क्या कहा सरेंडर द टाइटल्स गिवन बाय ब्रिटिश तो दीज दिस ये आप प्रोग्राम्स में लिख सकते हो ठीक है नेक्स्ट अब पहले हम कर लेते हैं कॉल बैक दिस मूवमेंट फिर हम करेंगे वाई पीपल How people participated? First of all, we will do callback या withdrawal of non-cooperation movement. Callback या withdrawal एक ही बात है. Withdrawal of non-cooperation movement. अब ये जो movement है launch हुई January 1921, but in Feb 1922 ये movement withdraw हुई. देखो कितनी देर चली? 1 year only. 5th Feb को ये मूवमेंट विड्रॉ हुई थी नो नीड टू लर्न द डेट फेब आपको याद रखना है फेब्रवरी 1922 विड्रॉल का आपको याद रखना है अब विड्रॉल हेडिंग बनेगा विड्रॉल ऑफ द नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अब इसमें आप बताओगे फर्स्ट ऑफ ऑल आप लिखोगे चोरी चोरा इंसिडेंट
चोरी, चोरा, चोरी चोरा इंसिडेंट, चोरी चोरा इंसिडेंट, ठीक है। अब इसमें आप बताओगे विड्रॉल का हेडिंग बनेगा चोरी चोरा इंसिडेंट। अब इसमें आप बताओगे इन फरवरी 1922 वॉयलेंट इंसिडेंट अकर्ड एट चोरी चोरा। इन फरवरी 1922 वॉयलेंट इंसिडेंट अकर्ड एट चोरी चोरा विलेज इन, अब चोरी चोरा है क्या, विलेज इन उत्तर प्रदेश इन गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, विलेज है उत्तर प्रदेश का गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, विलेज इन उत्तर प्रदेश गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, तो ये याद रखना है। मैं बोलूं नागरा पंजाब डिस्ट्रिक्ट जलंधर सेम एज इन फरवरी 1922 वॉयलेंट इंसिडेंट अकर्ड एट चोरी चोरा विलेज इन उत्तर प्रदेश गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, हियर पीपल टर्न्ड वॉयलेंट, यहाँ पे लोग क्या हो गए थे वॉयलेंट एंड दे बर्न्ड द पुलिस स्टेशन, हियर पीपल टर्न्ड वॉयलेंट, यहाँ के लोग वॉयलेंट हुए थे, गांधी जी वाज अगेंस्ट वॉयलेंस, हियर पीपल टर्न्ड वॉयलेंट एंड दे अटैक्ड द पुलिस स्टेशन एंड 22 पुलिसमैन, कितने पुलिसमैन 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ इन दिस इंसिडेंट, दो दे वर ब्रिटिश बट गांधी जी वाज शॉक्ड क्योंकि वो वायलेंस की फेवर में ही नहीं थे। कितना इजी है लर्न करना, 1922 में मोमेंट विड्रॉ हुई कितने पुलिसमैन मरे 22 19, तो पता ही है ईयर तो वो तो 1922 ही चल रहा है, 19 वाला ही चल रहा है, तो 1922 में मोमेंट विड्रॉ हुई 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ, गांधी जी वाज शॉक्ड एंड ही डिसाइडेड टू विड्रॉ या फिर कॉल बैक दिस मूवमेंट, तो उन्होंने इस मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया। इज इट क्लियर, विड्रॉल क्लियर है, विड्रॉल के लिए आपको मंथ एंड ईयर याद रखना है। फेब 1922 क्या हुआ था, वॉयलेंट इंसिडेंट हुआ था, कहाँ पे हुआ था चोरी चोरा, कहाँ पे है चोरी चोरा, विलेज इन उत्तर प्रदेश गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, पेपर में मैप में क्वेश्चन आ जाना चोरी चोरा लोकेट करने के लिए, तो उत्तर प्रदेश में अगर डॉट हुआ थोड़ा सा आगे पीछे हो गया नंबर मिलेंगे, अगर डॉट बिहार में चला गया यू विल गेट जीरो फॉर दैट, तो विलेज इन उत्तर प्रदेश, ठीक है, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट, तो आपने बताना यहाँ पे हियर पीपल टर्न्ड वायलेंट एंड दे अटैक द पुलिस स्टेशन एंड 22 पुलिसमैन लॉस्ट देयर लाइफ इन दिस इंसिडेंट, दो दे वर ब्रिटिश बट गांधी जी वाज शॉक्ड टू सी दिस एंड डिसाइडेड टू कॉल बैक दिस मूवमेंट। अब यहाँ पे एक बात हुई थी, बस इतना आपने विड्रॉल का बताना है, यहाँ पे एक बात थी अली ब्रदर्स हु वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट, गांधी जी डिडंट कंसल्ट विद देम व्हाइल कॉलिंग बैक दिस मूवमेंट, जब उन्होंने इस मूवमेंट को वापस लिया डिडंट कंसल्ट विद अली ब्रदर्स, अली ब्रदर्स के साथ उन्होंने कंसल्ट नहीं किया था, शौकत अली ने गांधी जी के साथ होल इंडिया का राउंड किया था टू मेक इट मास मूवमेंट, बट व्हेन गांधी जी कॉल्ड बैक दिस मूवमेंट ही डिडंट कंसल्ट विद अली ब्रदर्स, सो दैट्स व्हाई फीलिंग ऑफ एलिनेशन केम अमंग मुस्लिम्स, और वो नेक्स्ट मूवमेंट्स में आए ही नहीं, गांधी जी की अगली जो भी मूवमेंट थी उसमें वो उन्होंने ज्वाइन ही नहीं किया, उनके मन में एलिनेशन की फीलिंग्स आ चुकी थी, अलग रहने की फीलिंग्स आ चुकी थी, कट ऑफ होके रहने की फीलिंग्स आ चुकी थी, तो दिस इज अबाउट नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। अब पेपर में कैसे भी आए विड्रॉल वाला क्वेश्चन अकेला पूछ लेते हो क्या 3 मार्क्स में, या बट राइट नोट ऑन नॉन कॉपरेशन मूवमेंट देन इट डिपेंड अपॉन योर चॉइस हाउ टू राइट, वो तो आपकी मर्जी बन जाती है, फिर नोट होता है तो हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड। अब इसमें 4 क्वेश्चंस बनेंगे, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड, इतना बड़ा क्वेश्चन पेपर में नहीं देते, अगर दे दे तो कट शूट करना आपका अपना काम है, ठीक है। फर्स्ट आप लिखोगे मूवमेंट इन टाउन्स, इसमें आप हेडिंग बनाओगे मूवमेंट इन टाउन्स, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड, हेडिंग बनेगा मूवमेंट इन टाउन्स, मूवमेंट इन टाउन्स हेडिंग ये बनेगा फर्स्ट, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट का फर्स्ट पॉइंट मूवमेंट इन टाउन्स। यहाँ पे 4 क्वेश्चन आप लिखोगे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, राइट डाउन द क्वेश्चन, मूवमेंट इन टाउन्स के साथ एक क्वेश्चन लिख लो, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, नॉन कोऑपरेशन, खिलाफत मूवमेंट स्प्रेड इन टाउन्स, आप नॉन कोऑपरेशन को एनसी लिख के कर सकते हो कॉपी में,
बट पेपर में एनसी वर्ड नहीं लिखना, जैसे मैंने अभी एनसीएम लिख दिया, ये देखो अभी शॉर्ट करने के लिए, बट पेपर में नहीं लिख देना, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, राइट लाइक दिस, क्वेश्चन लिखो, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्प्रेड इन टाउन्स बट आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लोड डाउन बाय, आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लोड, SLOWED, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्प्रेड इन टाउन्स बट आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लोड डाउन बाय, स्लोड डाउन बोला मैंने बाय, तो मूवमेंट इन टाउन्स का ये क्वेश्चन पेपर में बहुत बार आता है, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्प्रेड इन टाउन्स, टाउन्स में स्प्रेड भी हुई बट आफ्टर फ्यू मंथ्स स्लो डाउन भी होगी, व्हाई, व्हाट वाज द रीजन, तो क्वेश्चन इज मूवमेंट इन टाउन्स। अब इसमें आप बताओगे पीपल ऑफ द टाउन्स वर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट, टाउन्स के लोगों ने बढ़ चढ़ के पार्ट लिया था इस मूवमेंट में, पीपल ऑफ द टाउन्स वर द एक्टिव पार्टिसिपेंट्स ऑफ दिस मूवमेंट। अब आपको याद होगा मैंने प्रोग्राम्स बोले थे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के, यू कैन राइट सेम हियर, पीपल बॉयकॉटेड द ब्रिटिश गुड्स, दे बर्नड ब्रिटिश गुड्स इन हीप, पॉइंट्स में लिखते जाओ, दे बॉयकॉटेड द मिल मेड क्लोथ, दे स्टार्टेड यूजिंग खादी, दे बॉयकॉटेड द ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस, teachers, doctors, students, stop going British institution, boycotted the British institutions. Listen again, movement in towns, people of the towns were active participants of this movement. ठीक है, फिर आप बताओगे they boycotted, points बनाते जाओ, they boycotted the British goods, they boycotted mill-made cloth, they started using Indian goods, they started using khadi, they boycotted the British institutions, students, doctors, teachers boycotted the British institutions. ठीक है, but फिर आप बता दोगे there after few months, but after few months this movement slowed down in towns because, अब फिर आप points बनाओगे उसके नीचे, after few months this movement slowed down in towns, slow down ho gayi thi towns mein because, ab aap fir points bata doge, first there were no Indian institutions, ab log to boycott karke baith gaye the British institutions ka, there were no Indian institutions, Indian institutions hi nahi the, theek hai, there were no Indian institutions, so teachers, doctors, students, they had to join British institutions again, वापस आए ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस ने क्योंकि इंडियन इंस्टीट्यूशंस नहीं थे। नेक्स्ट, खादी वाज एक्सपेंसिव, खादी एक्सपेंसिव थी एज कंपेयर टू मिलमेड क्लोथ, सो दैट्स व्हाई पीपल अंडर ब्रिटिश, यू नो इट वेरी वेल ना, अंडर ब्रिटिश पीपल, इंडियन पीपल वर वेरी पुअर, खादी वाज एक्सपेंसिव, सो पीपल हैड टू बाय मिलमेड क्लोथ अगेन, जिस चीज का बाइकॉट किया था वही चीजें दोबारा शुरू कर दी, तो अपने आप मूवमेंट स्लो डाउन ही होगी ना, तो ये आप इसमें लिख दोगे। ठीक है, अब यहाँ पे पैराग्राफ बनाओ नीचे, इन मद्रास प्रेसिडेंसी पीपल डिडंट ज्वाइन दिस मूवमेंट, मद्रास प्रेसिडेंसी के लोगों ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को ज्वाइन ही नहीं किया था। कई बार तीन नंबर में पूछते थे, वन मार्क में पूछ लेते हैं कि किस टाउन के लोगों ने इस मूवमेंट को ज्वाइन नहीं किया, मद्रास प्रेसिडेंसी, मद्रास, ये पैराग्राफ एंड में लिख दो, इस क्वेश्चन में नहीं आएगा, मूवमेंट इन टाउन में, in madras presidency people didn't join this movement, there were non, because there were non brahmans, madras presidency mein non brahmans rehte the, and they were on the view, listen again, kahan ke logon ne is movement ko join nahi kiya, madras ke, madras presidency ke logon ne is movement ko join nahi kiya, what was the reason, they were non brahmans, non brahmans the, and they were on the view that British, sorry, they were on the view that Congress always supported the Brahmins and gave them higher positions. In Madras Presidency, people didn't join this movement. Reason kya tha? They were non-Brahmins. Kya reason tha? Unko tha ki Congress jo hai na, always supported Brahmins, Congress hamesha Brahmano ko support karti and gave them higher positions,
एंड इग्नोर देम, उनको इग्नोर करती है. सो दैट्स व्हाई दे वांटेड टू रिमेन विद ब्रिटिश, दे वांटेड टू टेक पार्ट इन इलेक्शंस, दे वांटेड टू रिमेन विद ब्रिटिश. दे वर ऑन द व्यू दैट बाई टेकिंग पार्ट इन इलेक्शन दे वुड कम इन पावर ऑन देयर ओन. उनको था कि हम अपने आप पावर में आ जाएंगे, कांग्रेस तो हमें पावर में नहीं लेके आएगी, बट हम ब्रिटिश के साथ रहेंगे तो अपने आप पावर में आ जाएंगे. तो दैट्स व्हाई दे डिडंट जॉइन दिस मूवमेंट. लिसन अगेन, मींस जेलस. वो लोग जेलस करते थे किससे? ब्राह्मण से, ब्राह्मणों से. दे वर ऑन द व्यू दैट कांग्रेस ऑलवेज सपोर्टेड द ब्राह्मण्स एंड गेव देम हायर पोजीशंस. दे वांटेड टू रिमेन विद ब्रिटिश. दे वर ऑन द व्यू दैट बाय टेकिंग पार्ट इन इलेक्शन और बाय रिमेनिंग विद ब्रिटिश दे वुड कम इन पावर ऑन देयर ओन. उनको था कि हम अपने आप पावर में आ जाएंगे, हमें कांग्रेस तो पावर में नहीं लाएगी, बट हम अपने आप अकेले रहेंगे तो पावर में आ जाएंगे. दैट्स व्हाई दे डिडंट जॉइन दिस मूवमेंट. उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को ज्वाइन नहीं किया. कहाँ के लोगों ने नहीं किया? मद्रास प्रेसिडेंसी. अगर पेपर में पूछ लिया तो यू शुड नो द रीजन व्हाई पीपल ऑफ मद्रास प्रेसिडेंसी डिडंट ज्वाइन दिस मूवमेंट. ठीक है, अभी हमने एक ही पार्ट किया है, हाउ पीपल पार्टिसिपेटेड दिस मूवमेंट. कौन सा पार्ट किया? मूवमेंट इन टाउन्स. यू हैव डन दिस. आप अपने आप करोगे इस क्वेश्चन को, मूवमेंट इन टाउन्स. एंड नेक्स्ट इन मूवमेंट इन कंट्री साइड. जैसे टाउन्स है ना, टाउन्स की जगह आप कर दोगे कंट्री साइड. कंट्री साइड, मूवमेंट इन कंट्री साइड. कंट्री साइड, विलेज एरियाज, मूवमेंट इन कंट्री साइड. ठीक है, अभी तो मुझे लगता है नहीं हो पाएगा ये, थोड़ा सा बिगनिंग कर लेते हैं. चलो इसकी मैं स्टोरी सुना देती हूँ. मूवमेंट इन कंट्री साइड, नो नीड टू राइट, ये हम कल दोबारा से स्टार्ट करेंगे, मूवमेंट इन कंट्री साइड. ठीक है, तो अभी तो टाइम नहीं है. टाइम मैं इसके थोड़ा सा इंट्रोडक्शन बताती हूँ. यहाँ पे आपको क्या क्या लर्न करना है. नेम ऑफ द लीडर, बाबा रामचंद्र सन्यासी. You have to learn the name of the leader. और आपको एरिया लर्न करना है अवध. ठीक है, यहाँ के लोगों के लिए स्वराज का मीनिंग क्या था? For the people of countryside, स्वराज means to get freedom from ताल्लुकदार. ये लोग ताल्लुकदारों से फ्रीडम चाहते थे, ना कि ब्रिटिश से. इनकी ब्रिटिश के साथ लड़ाई नहीं थी. इट मीन्स नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का मीनिंग ही क्लियर नहीं था. These people wanted people in countryside, they for them Swaraj means to get freedom from Talukdas. Talukdas कौन होते थे? Who collected revenue from the people. Means Indian की लड़ाई Indian के साथ. ठीक है, इनकी लड़ाई British के साथ नहीं थी. सुन लो, कल करेंगे. They wanted to get freedom from Talukdas. Talukdas इनसे revenue collect करते थे. अब यहाँ पे leader कौन था? बाबा रामचंद्र सन्यासी. He was indentured laborer. पहले वो indentured laborer रह चुके थे. तो बाबा रामचंद्र सन्यासी वॉज द लीडर ऑफ दिस मूवमेंट. अब यहाँ पे फ्रॉम द कांग्रेस, कांग्रेस ने इनकी सपोर्ट की. फ्रॉम द कांग्रेस पंडित नेहरू जो थी ना, विजिटेड अवध. अवध गए एंड सेट अप ओध किसान सभा विद बाबा रामचंद्र सन्यासी. बाबा रामचंद्र सन्यासी के साथ ओध किसान सभा सेटअप भी की थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने.